Hi friends, ମୁଁ ନିରଞ୍ଜନ। I welcome to my channel Unusual Techniques। तो फ्रेंड्स आज आउ एक टिप्स विषय में आपको कहबी। टिप्सटी हूँ आपणकर कीपैड मोबाइल केमती यूपीआई ट्रांजैक्शन करें। आपड़ जानते जे ओनली एंड्रॉइड मोबाइल यूपीआई ट्रांजैक्शन हुए। जमती फोन पे रे आपन ट्रांजैक्शन करेंगे यूपीआई ट्रांजैक्शन, गूगल पे रे आपन जमती यूपीआई ट्रांजैक्शन करेंगे। आपन जानते जे सही माध्यम केवल फोन पे ट्रांजैक्शन हुए। ठीक अच्छे यूपीआई ट्रांजैक्शन हुए। तो मु आज आपको कहबी जे केमिति आपणकर कीपैड फोन रे मध्य आपण केमती यूपीआई ट्रांजैक्शन करें से विषय में आपको कहबी। तो आपन जदि यूपीआई कौन जानी ना तो यूट्यूब रे बहुत वीडियो अच्छे। आप यूपीआई सेट करें केमती सेट करा जाए। एठी भी मध्य आपन कीपैड फोन रे रजिस्टर करें। तो केमती रजिस्टर करने नेक्स्ट वीडियो मत देखिए। ठीक अच्छे। तो आज मुझे आपको ओनली देखेबी जे केमती यूपीआई ट्रांजैक्शन करा जाए, को माध्यम रे करा जाए, तार कोड केते ए विषय में आपको आज देखेबी खाली। तो फास्टली आपन डायल करेंगे *99#। देन आपणकर बैंक रे जो नंबर टी रजिस्टर्ड होची से नंबर रे आपन डायल करेंगे। ठीक अच्छे। मोर जमती एयरटेल नंबर टी रजिस्टर अच्छी, मुझे एयरटेल नंबर रे डायल करूची। देन एटी जो सिलेक्ट ऑप्शन सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, मुझे मोर प्राइमरी अकाउंट करिकी रखी। जदि आपनकर प्राइमरी आपन सेट करना फास्ट यूपीआई पिन आपन सेट करेंगे 7 रे अच्छी। देखिए यूपीआई पिन 7 रे अच्छी। देन यूपीआई पिन 7 क्लिक करके आपन सेट करेंगे। सेट करने ऑप्शन 1 देकी आपन सेट करेंगे। सेट करने एंटर 6 डिजिट ऑफ डेबिट कार्ड एंड एक्सपायरी डेट मतलब जो देची मंथ, वाई देची जो ईयर लास्ट माने आपणकर धरा जाऊ 2023 6 आपणकर सरीब सेठी फास्ट देवे 06 एंड 23 2023 ओनली। एटी लिखी देची सेपरेट बाय सिंगल स्पेस रे आपन नंबर टी देवे। ठीक अच्छे। मु आपको खाली आज डेमो देखेबी बैलेंस केमती इनक्वारी करा जाए। ठीक अच्छे। देखो मोर ये हूँ सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। ये आप वन सेंड मनी करें, रिक्वेस्ट मनी करें, चेक बैलेंस करें, माय प्रोफाइल मतलब ये आप बैंक ये धरा जो मोर प्राइमरी अकाउंट अच्छी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ये बैंकटा मुझे धरा जो चेंज करी। ठीक अच्छे। चेंज करने ऑप्शन 4 को फॉलो करेंगे। ठीक अच्छे। ऑप्शन 4 देकी मुझे रिप्लाई कली। देन ये हूँ चेंज बैंक अकाउंट, चेंज लैंग्वेज, माय डिटेल्स, यूपीआई आईडी, मैनेज बेनिफिशियरी, आई एम ए मार्चेंट, डी रजिस्टर। आपड़ चेंज बैंक अकाउंट रे क्लिक करेंगे। ठीक अच्छे। ऑप्शन 1 रिप्लाई देवे। ठीक अच्छे। देन वेलकम टू भीम *99#। ये आपंकर बैंक नेम देवे जो व्यक्ति आप चाहते प्राइमरी अकाउंट करने धरा जाऊ मुझे देवी मोर बैंक ऑफ इंडिया। ठीक अच्छे। बैंक ऑफ इंडिया नेम देवे बैंक ऑफ इंडिया, धर जाऊ बैंक ऑफ इंडिया अच्छी मैंने बैंक ऑफ इंडिया नेम देली। देन रिप्लाई कली। ठीक अच्छे। देन ये मोर एतकी अकाउंट अच्छे, एतकी अकाउंट धरा जाऊ मु मोर ए अकाउंट टी प्राइमरी अकाउंट करने को चाहूँगी। ठीक अच्छे। ये 4 नंबर ऑप्शन टी धरा जाऊ मु प्राइमरी अकाउंट करने को चाहूँगी। तो 4 नंबर ऑप्शन टी 4 देखिए रिप्लाई देली। धर जाऊ ये मोर मागुची एंटर 6 डिजिट डेबिट कार्ड एंड एक्सपायरी डेट MMY। तो मोर एठी देखा सीना जे 6 डिजिट ये करुच्ची। तो मोर यूपीआई सेट अच्छी, तो यूपीआई पिन मुझे पारि। ठीक अच्छे। देन ऑलरेडी मोर एटा सेठी प्राइमरी अकाउंट रे एक्टिवेट हो जाइए। तो मुझे आउ थे चेक करी। ठीक अच्छे। *99#। देन ये देखो मोर बैंक ऑफ इंडिया हो जाए। ठीक अच्छे। एवं मुझे बैलेंस चेक करी। मोर बैंक ऑफ इंडिया रे केबे बैलेंस आईनी, तो मुझे बैंक चेक करुच्ची बैलेंस। चेक बैलेंस अच्छी 3 ऑप्शन 3 रे। तो ऑप्शन 3 दे मुझे रिप्लाई कली। देन ये मागुची एंटर 4 डिजिट यूपीआई पिन। ठीक अच्छे। तो यूपीआई पिन टी मुझे एंट्री करुच्ची।
9 योर अकाउंट बैलेंस इज 00 ठीक अच्छे मोर ये अकाउंट टोटाली बैलेंस नहीं देन मु आउ एक अकाउंट नंबर आपन को चेक करके देखौची सेमती चेक बैलेंस पाई *3 कहूँ ऑप्शन 3 रे अप्लाई करेंगे देन ये मोर प्राइमरी अकाउंट से नंबर टी अच्छी तो मु बैक को जी आगे प्राइमरी अकाउंट टी चेंज करी प्राइमरी अकाउंट में ऑप्शन 4 रे अच्छी माय प्रोफाइल चेंज बैंक अकाउंट देन 4 डिजिट बैंक नेम कही ना 4 डिजिट IFC कोड कही तो बैंक एत नंबर नाम लिखी हेनी तो मुझे खाली IFC कोड लिखी दूची ठीक अच्छे देन मोर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया रो देन मोर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया रो जो UPI पिन टी एंटर करी मु बैलेंस टी इनक्वारी करुँच ठीक अच्छे देखो तो ये मोर अकाउंट बैलेंस अच्छे 1298 टका अच्छी तो आपन जानले केमती कीपैड फोन रे तो आपन जानले केमती कीपैड फोन रे आपन आपनकर UPI पिन सेट करि पारिबे UPI ट्रांजैक्शन करि पारिबे ठीक अछि मु नेक्स्ट वीडियो रे आपन को देखेबी केमती UPI ट्रांजैक्शन करा जाय केमती रजिस्टर करा जाय ठीक अछि इत्यादि मु आपन को नेक्स्ट वीडियो रे देखेबी तो नेक्स्ट वीडियो टी आपन निहाती मो देखंतु जदि वीडियो टी पसंद लागुची आपन मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु लाइक करंतु एंड कमेंट करंतु।